मादरचोद, जब तुम गलत नहीं हो तुम्हारे सामने आओ, काहे सामने आ रहे हो? अब कुछ भी, तू जहाँ भाग के जाएगा ना वहाँ पे आऊंगी, देख लेना। अब चाहे हमारी जाए, तू जहाँ भी भाग के जाएगा वहाँ पे आएंगे, देख लेना। तुम पूरे घर को छोड़ूंगी नहीं, समझ लेना। तुमने पूरे फैमिली मिलके मेरी जान की सदा से हो ना, ठीक है? तुम मर के जाए लेकिन तुमको छोड़ के नहीं जाएंगे, सोच लेना। कुत्ता भाग रहे हो? जब हम बोर मेरे घर में गिरते थे जाके, तब नहीं छिपते थे कुत्ते कहीं के। साले सामने आ, मैं तेरे घर आ रही हूँ मादर।